मिस्टर बाबू प्लीज पिकअप द कॉल। आपका फोन की घंटी बहुत ही देर से बज रहा है। आप जल्द से जल्द फोन उठाइए वरना आपका फोन कट जाएगा। किसी को अर्जेंट बात करना है आपसे। बाबू प्लीज पिकअप द कॉल। मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपसे। आप जल्द से जल्द फोन उठाइए वरना आपका फोन कट जाएगा। किसी को जरूरी बात करना है आपसे। मिस्टर बाबू प्लीज पिकअप द कॉल।